गाइज, वेलकम टू बैक माय न्यू वीडियो। सो गाइज, आप देख सकते हो टॉर्च लाइट मैंने भंगार में से खरीदी है, जिसकी पन्नी भी नहीं निकली और ये ख़राब मिली है मुझे। तो गाइज, अभी मैं इसको देखने वाला हूँ कि कैसे सही होगी। तो उसको सबसे पहले हम स्क्रूज को खोल देते हैं। तो भाई फटाफट इसको खोलने की प्रोसेस करते हैं। तो भाई इसके पीछे 6 स्क्रूज हैं जिनको मैं भी खोलने वाला हूँ। गाइज, इस स्क्रूज को भी मैं फटाफट खोल लेता हूँ और देखते हैं कैसे सही होगी है।